अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है। उम्मीद करता आप ठीक होंगे। आज की वीडियो में खुश आमदीन। तो आज हमने कनकों को पानी लगाया है। इधर पैलियों की तरफ आए हुए हैं। ये देखिए एक हमारा यार है, रोटी खा रहा है। नान ले कर दी है मैंने उसे। सर्दियों में दरख्त के ऊपर चढ़ा हुआ पानी उतारने के लिए। ये देखिए बहुत ज़्यादा हमारे इधर कोहरा पड़ रहा है। तो आज हमने पैली को पानी लगाया है। तो ये हमारा बंदा जो है ऊपर चढ़ा हुआ है पानी उतारने के लिए, क्योंकि आग वगैरह बालनी है। तो तुहानू मैं दसा, साडे इधर पिंडां दे विच बड़े चिर बाद अज सूरज नज़र आया है। ते माड़ा जिहा नज़र आया सूरज। ते ओह चैक करो लगे दा उधर फसल हाल है। ते अज जेहड़ियां ना कोई 25-30 दिनां बाद साडे पिंड दे विच सूरज नज़र आया है। ओह भी माड़ा क चिट्टा। इन्ना कि इत्थे कोहरा पैंदा रहा है। ऐनी क धुंध पीदी ही कि वारदातां बड़ियां हो रही ही। कदी किते वारदात पै, कदी किते वारदात पै गई। दिन नूं कम्म कोई नहीं कर सकदा पिंडां दे विच, क्योंकि पिंडां दे विच केह्ड़ी आबादी ऐनी हुंदी। 4-5 घर हुंदे ने। नाल ही साडे इधर जंगल है। ते अग्गे आ पैलियां आई जंदियां ने। ते जेहड़ियां ना वारदात पांदी ते दौड़ा ला छड्डदी रही है ते फड़ोंदी नहीं रही। ते रात नूं तुंजी बहुत ज़्यादा कोहरा, बहुत ज़्यादा सर्दी होने के बावजूद जेहड़ियां ना कोई भी किसी नूं नज़र नहीं सी आंदा। ते अहीं बाहर ही नहीं निकलदे रहे। कोई महीने इक दा राशन अपने अंदर असरा सुੱਟ लेना। ते फिर जेहड़ा ना जिस दिन कि माड़ी जी धुप्प लग गई तो उस दिन बाहर आ जाना। ते तुसीं हिसाब ला लो कि अज धुप्प लगी है ते असीं नाल ही पानी ला लिया। ते आ पिंडां दे हिसाब किताब ने। वीडियो में बहुत अच्छे व्यू आए थे। आपका सबका शुक्रिया। उसकी पार्टी मैं अपने दोस्त को दे रहा हूँ। ये देखिए नान इसको तले हुए दिए हैं। मैंने कहा तो आप खा लो, मुझे भूख नहीं है अभी। तो ये बोतल भी इसके साथ है। ये हमारी कई है। और ये देखें ट्यूबवेल हमने यहाँ चलाया हुआ है और ये पानी लग रहा है फसलों को। ये उधर कनक को पानी लग जा रहा है। ये देखें वो पैली है हमारी जहाँ पे हमने आज पानी लगाया है। ये देखिए दोस्तों, नक्का जो है वो बांध रहा है। नक्का बनने करता है। एक खत्ते में पानी लग गया है पूरे नूं। अद्धा घंटा लगा ना पानी वाली। आधे घंटे में एक खत्ता फुल। आधा घंटे के फुल सही कटदी भी टरपैन पानी भाभी फासला